यहाँ पुलिस वाला लुटेरी दुल्हन को पकड़कर अपने साथ ले जा रहा होता है और अपने सीनियर से फोन में बातें कर रहा होता है। तभी पीछे से लुटेरी दुल्हन को बचाने के लिए उसके पार्टनर वहाँ पहुँच जाते हैं और उसके ऊपर गोल का प्लास्टिक पाइप डालकर छिपा देते हैं। तब पुलिस वाला फोन काटकर लुटेरी दुल्हन को न पाकर हैरान हो जाता है और इन दोनों से पूछता है, अरे मेरे पीछे एक लुटेरी दुल्हन खड़ी थी जिसे तुम दोनों ने देखा है क्या? तब ये कहता है, अरे साहब कैसी दुल्हन, अपने सुबह सुबह सस्ती नशा कर लिया है क्या? पुलिस वाला कहता है, अब तुझे दिखाई नहीं दे रहा, मैं एक पुलिस वाला हूँ, सच बताओ वरना मैं तुझे अंदर कर दूंगा। तब ये लड़का कहता है, अरे साहब वो आपके पीछे से स्कूटी पर बैठकर भाग गई। फिर पुलिस वाला लड़की को पकड़ने जाने लगता है। तभी वहाँ ये दोनों आते हैं और कहते हैं, सर वह लड़की कहीं नहीं गई है, वो लड़की इस पन्नी में है जिसे इन दोनों ने छुपाया है, हमने उसका वीडियो बनाया है। अब आगे पुलिस ने जो किया देखने से पहले बजरंगबली का नाम लेकर वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लास्ट में पुलिस तीनों को पकड़कर जेल ले जाता है।